friends, today we will study Neha alarm clock. Narrator ring, ring, ring. Off goes the alarm. Clock at 6 in the morning. Neha makes a face and covering her ears with a pillow. Snuggle under the warm blanket, but she knows she has to get up. She muttered to herself. नेहा को पता था कि सुबह उसने उठना है, लेकिन नेहा जो है अपने आप में ही बुदबुदाने लगी. नेहा, this alarm clock always ring at 6 and pull me out of the bed. It's so unfair. Oh, how would love to sleep a little longer in the morning. I wish this clock would forget its job sometime. काश कि ऐसा होता कि कभी जो क्लॉक है वो भूल जाती अपने काम को और मैं सोई रहती. नरेटर समटाइम समथिंग फेल्स. नेहा स्माइल. नेहा हंसने लगी. नेहा, oh, my clock has fallen home happy. I am tomorrow. I can get up late. वो कहने लगी कल मैं जो है बहुत लेट क्या करूँगी, उठूँगी. नरेटर नेक्स्ट मॉर्निंग देर इज़ नो अलार्म सो नेहा स्लीप्स एंड स्लीप्स द स्मॉल चिपई बर्ड्स. ठीक है, नेहा जो है नेक्स्ट मॉर्निंग में सोती रही और सोती रही. नाउ कम टू द नेक्स्ट. which come to the window sill every morning find Neha still sleeping. जो बर्ड्स जो होती हैं वो विंडो के पास में आती है और हर मॉर्निंग्स को देखती हैं कि नेहा जो है वो क्या करी है, सोई हुई है. बर्ड्स वेक अप डियर, वेक अप फास्ट. बर्ड कहती है नेहा उठो उठो. नरेटर नेहा गेट अप with a start. Neha, oh no, if it's not the alarm clock, it's these birds. Why don't they leave me alone? कभी अलार्म तो मुझे छोड़ देता है, लेकिन ये बर्ड कभी अलार्म नहीं होता है तो ये बर्ड मुझे सुबह उठा देती है. कोई तो मुझे अकेले छोड़ दो. नरेटर इवन this wish of Neha come true. The next morning there is not only no alarm clock, there are no birds either, but there is someone else who does not want her to miss the school bus. Can you guess who is it? The big bright sun. He fills Neha's room with a warm smile. Next morning न अलार्म होता है न ही बर्ड्स होती है. नेहा को पता होता है कि आज तो अलार्म भी नहीं है, नेहा आराम से सोती है. लेकिन नेक्स्ट मॉर्निंग कोई ऐसा जन होता है जिसको अपनी स्कूल बस मिस नहीं करनी होती. आप वो जानते वो कौन है? ब्राइट सन, जो नेहा की खिड़की से उसके कमरे तक क्या करता आता है. Neha, oh my eyes, now it's the sun waking me up. Why can't he let me be? अब ये सन है जो मुझे छोड़ता नहीं है. Narrator, even this wish of Neha come true. Next morning the sun is behind the cloud, so Neha snores till she hears her mother voice. Next morning जो होती है नेहा सोई रहती है, ना क्लाउड भी नहीं होता, सन भी नहीं होता, वो क्लाउड के पीछे छिप जाता है. नेक्स्ट मॉर्निंग जो नेहा की जो मदर होती है वो उसको उठाती है. नेहा, मदर वेक अप स्लीपी हैड, यू विल मिस द बस. नेहा की मम्मी बोलती है उठो जल्दी, तुम अपनी बस को मिस कर दोगी. नेहा, ओ नो, वाई डज द मदर हैव टू वेक अप. नेहा कहती आज तो मम्मी ने मुझे क्यों उठाया. नरेटर there are no escape. Now Neha get up and get ready. Can you imagine what happened the next day? Neha make up with a start. Her watch say it is a 6 o'clock. She call out to her mother. वो अपनी मम्मी से कहती है अब ये तो 6 o'clock हो गया. माँ, who woke me up today? मुझे आज किसने उठाया. Narrator Mother smiles. Mother, who else? You, of course. Neha, but I was sleeping. How could I? Mother, now tell me, why do you eat your lunch every day at in the afternoon? नेहा की मम्मी पूछती है तो तुम क्यों अपने लंच को आफ्टरनून में खाती हो. नेहा, आई फील हंग्री, मुझे भूख लगती है. मदर, वाई डू यू स्लीप एट 9 एवरी नाइट. आप रात को हमेशा लेट क्यों सोती हो. नेहा, बिकॉज आई फील स्लीपी. मदर, देर इज़ अ क्लॉक इनसाइड यू which tell you
when to eat, when to sleep, when to wake up. मदर उसको बताती है, जो ये क्लॉक होती है हमें बताती है कब हमें सोना है, कब हमें खाना है, कब हमें उठना है. नेहा, ओ आई बेटर रश नाउ, आई डोंट वांट टू मिस द बस. नेहा कहती, ओ नो, आज तो मैं अपनी बस को मिस नहीं करूँगी. मदर, रिलैक्स, टुडे संडे. नेहा, ओ. मदर कहती है, आज तो संडे है. नेहा खुश हो जाती है.